का करी हम का करी है उ जाके झगड़ा करत तो हम का करी बताओ। अब वो दूसरे के पीछे परेशान बा जो भाग जोते जो हम का कह सकीला। अरे हमारे छोड़ा उन्हें छुट्टी रहता वो दीवाना हो गई वो दूसरे के पीछे है जो बुला लिया जो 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 बुला लिया जो ए देख उसके जनी नचावत है वो साथ दीवाना हो गई वो है हमसे का शिकायत करे जो। अरे हमारे छोड़ा उन्हें छुट्टियों करा दे है देख दूसरे के पीछे पड़ल बताओ अब का करी देख फूल झाड़त बा अब मानी यार ये भागिया बुलावती है जो रे जो ए और जो बुला दे आवत दे आवत रे हाँ बुला ला जो बुला ले आओ के सारे यार यार दीवाना भाई दूसरे के पीछे। अरे इतना प्यार करे वाली मेहरारू नहीं लगी फिर भी तो यार बेटी छोड़ो पगला गई बात एकदम कहूँ भाग गया वहां से। देखा बाबू दीवाना बना दे ये मेहरारू छोड़ के पगला गई बस या तो के समझाए या नहीं ले रे ए सारे आया तो के बताए यार रे देखा बाबू सुनत ना आई बस सारा आए कोई तब सुनी मरबतिये ने मानत अले आया तहुआ आया दौड़ता दुल्हन मिल के आवाज समझा दी बढ़िया से आया दौड़िए देख हमारे बात सुन अरे ओकर देख के तरह जने के पीछे कई ले अब हम का कई सकीला डंडा लेके मारी सारे के तार हाँ तार दे ताड़ एक एकदम दीवाना बना दलिए खुरझार मारा था सार ताड़े के आया अरे डंडा वाला ही का डंडा लेके आई तब देख वो तो ओकरे पीछे पड़े थे। हाँ झगड़ा करवा दलिए भाई साथ नहीं थे मेहरारू मरते बाबू कल मेहरारू हो वही करी की है जौन बा है जो उजर का देखा बा जब ते ओकरे पीछे पड़ल तब से हमसे झगड़ा करे थी आइए ओकरे मिली 2 मिनट के पीछे नचावत है पीछे पड़ गई भाई कैसी का करी समझ में आवत देखा वो दीवाना बना दे हैं रुक जो तो के डंडा दे थी डंडा रुक जो छोड़ाई हैं डंडा वाला ही रुक जो इस सारे तो के जब कहा थी न जो है तो फुरझार मर लेगा फुरझार मारा था रुक जो नहीं समझ में आवता है देख फिर बाहर जाते है नहीं मानी हम का करी अब जो तो मर्द ही समझा अरे बस कराई बस समझाई आते हैं जाए दे ओके जाए दे अब हम का कह सकिल हरामी निकल गई बा हैं आया तो के बताए आया ऋषियो न ते यार देख आवत ए सारे अब तो मुँह तो आई थोड़ा भी आया यार अरे न दीवाना बन दू जनी पीछवा देख बचावत वो है आओ
अरे का दीवाना बना दे रही उन्ना बढ़िया मेहरारू बोले बात के हैं सरे मेहरारू सरो देखा था तब पाप नहीं लगी हो और देख के न रोवती है आके यारे तहू है यारे सारे सुधर गए नहीं बाबू आज हुआ थे हैं हुआ ठीक है ये सब कही कि हम ठीक पहले ऐसे दो चार दिन पीछे लगे हैं देखो देख करना पड़ता नहीं है देख हाँ